एडिनोवायरस जो एक रेस्पिरेटरी वायरल इन्फेक्शन है, बच्चे इसकी चपेट में आ रहे हैं। इससे बच्चों को निमोनिया की शिकायत हो रही है। बता दें, बच्चों में निमोनिया के अन्य कारणों में खराब पोषण, सेकेंड हैंड स्मोकिंग, वायु प्रदूषण के संपर्क में आना, कमजोर इम्यूनिटी, अस्थमा, जन्मजात हार्ट डिजीज और सिस्टिक फाइब्रोसिस शामिल है। निमोनिया से बचाव के लिए बच्चों को फ्लू की वैक्सीन लगवाना बेहद जरूरी है। साथ ही उन्हें प्रदूषण और स्मोकिंग से भी बचाने की जरूरत है। अगर बच्चे में फ्लू के लक्षण जैसे खांसी, जुकाम या सांस लेने में परेशानी हो रही हो तो तुरंत डॉक्टर के पास लेकर जाएं। खुद से एंटीबायोटिक या अन्य किसी भी इलाज को देने से बचें।